So good evening to everybody. Today we will have a small training session on healthy bones and joints. तो चलिए आज ब्लू लाइफ सप्लीमेंट्स के बारे में हम जानकारी लेंगे, स्पेशली उन सप्लीमेंट्स पे जो हमारे बोन्स और जॉइंट्स को हेल्थी रखने में मदद करेगा. ऑलराइट, सो फर्स्ट लेट अस अंडरस्टैंड व्हाट आर जॉइंट्स. तो जॉइंट्स क्या है? सो जॉइंट्स आर द एरियाज वेयर टू और मोर बोन्स मीट. तो जहां पे दो बोन्स मीट होते हैं, वो दो बोन्स के बीच में जो यू नो ये होता है, उसे हम जॉइंट कहते हैं. तो मोस्ट ऑफ द जॉइंट्स आर मोबाइल, अलाउइंग द बोन्स टू मूव. तो जॉइंट्स इस तरह से बनता है जिसकी वजह से हमारे यू नो पैर हो या हाथ हो या जहां पे भी जॉइंट्स हो, वो जगह पे हमें मोबिलिटी होता है. ओके, तो विच मीन्स दैट वेर एवर देर आर जॉइंट्स, दोज प्लेसेस आर मोबाइल एंड दे अलाउ द बोन्स टू मूव इजिली, बिकॉज ऑफ विच हमारे जितने भी जॉइंट्स है वो फ्लेक्सिबल होते हैं. तो जनरली जॉइंट कंसिस्ट ऑफ few terminologies which we have to understand when we talk about joint health. Cartilage, तो ये एक ऐसा tissue है which covers the surface of the bone at a joint. So when two bones meet at a point, the surface of the bone is covered with cartilage. तो जो cartilage को cover, जो bone को cover करता है tissue, उसे हम cartilage कहते हैं. तो what does cartilage do? Cartilage helps to reduce the friction of movement within a joint. Okay, so when the joints are doing, whenever our hands ho ya legs ho, so whichever part of the body is having a wear and tear, so this cartilage helps to reduce the friction of movement within a joint. Okay, so we then have something called as a synovial membrane. So this is a tissue again which lines the joint and the capsule. So what does this do? The synovial membrane actually secretes a liquid called as the synovial fluid. Okay, so which is generally secreted around the joint, and this helps to lubricate the joint. So which means that the flexibility of the joint is because of the synovial membrane and the synovial fluid around the joint. Okay, so then we have something called as ligament. So ligament is generally, you know, connective tissue which surrounds the joint. Okay, so ye joint ke movement ko restrict karta hai. To aisa nahi hai ki joints bahut flexible hote hain, to kis had tak flexibility hona hai us joint ka, that is taken care by the ligament. Okay, so we then have the tendons. So tendons is again a connective tissue which is on each side of a joint which attaches to the muscles. Okay, so again this controls the movement of the joints. Okay, so what do tendons do? Generally tendons connect the muscles to the bones. And then we have synovial fluid, which is a you know, a fluid or a liquid which is secreted by the synovial membrane. Okay, so these are few terminologies which we have to remember when we talk about joint health or bone health. All right, so let us understand some facts about inflammation. So what is inflammation? So swelling around the joints with severe pain is called as inflammation of joints. To jab hame joint ke aas paas sujan hoti hai, redness hota hai aur pain hota hai, तो उस स्वेलिंग अलोंग विद रेडनेस और पेन को हम इन्फ्लेमेशन ऑफ द जॉइंट कहते हैं. तो इस इन्फ्लेमेशन को हम मेडिकल टर्मिनोलॉजी में आर्थराइटिस भी कहते हैं. ओके, सो दिस इन्फ्लेमेशन इज कॉल्ड एज आर्थराइटिस. एंड देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ आर्थराइटिस. सो वन इज ऑस्टियो आर्थराइटिस, वन इज रूमेटॉइड आर्थराइटिस, एंड वन इज इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस. Okay, so other than this also there are different types of arthritis like viral arthritis and all, but wo bahut common nahi hote hain. So the most common types of arthritis jo hum come across karte hain on a day to day basis, wo hai osteoarthritis, rheumatoid arthritis and inflammatory arthritis. Okay, so osteoarthritis mainly aisa damage hai jo joint mein hota hai because of wear and tear of the joints. So osteoarthritis aap usually aged people mein dekhenge because mainly ye due to aging hota hai and due to wear and tear of the joints. Iske alawa rheumatoid arthritis jo hai, so wo actually ek autoimmune disease hai jisme apne hi body ke you know jo immune cells hote hain wo jaake hamare joints ke lining ko attack karne lagta hai, thinking that it is a foreign particle, aur iske wajah se hamare joints mein jo hai damage hota hai aur wo inflammation cause karta hai. To ye rheumatoid arthritis jo hai wo koi bhi age mein स्टार्ट हो सकता है क्योंकि ये एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है. इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस है नेक्स्ट टाइप ऑफ आर्थराइटिस. तो ये एक जॉइंट इन्फ्लेमेशन है जो अगेन हमारे ओवर एक्टिव इम्यून सिस्टम, अगर आपका इम्यून सिस्टम ओवर एक्टिव है तो वो खुद ही जाके आपके ही जॉइंट के सेल्स को डैमेज करने लगता है और इसे हम इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस कहते हैं. ओके, सो देर आर थ्री टाइप्स ऑफ आर्थराइटिस.
osteoarthritis, rheumatoid arthritis and inflammatory arthritis. So symptoms of joint inflammation. So there are certain symptoms and signs which are associated with joint pain. तो जब भी हम inflammation के बारे में joint inflammation के बारे में बात करते हैं, so there are certain symptoms which are associated. वो है joint redness, joint swelling, मतलब joint के जो सूजन होती है, joint tenderness, मतलब थोड़ा सा जब हम उस जगह को टच करते हैं तो बहुत पेन होता है. सो योर जॉइंट बिकम्स वेरी टेंडर. जॉइंट वॉर्म्ड, तो कई समय ऐसा होता है कि जो जॉइंट में हमें पेन या इन्फ्लेमेशन होता है, सो दोस जॉइंट्स टर्न वॉर्म और दे आर मोर हॉट एंड यू फील दैट वॉर्म्थ. ओके, लिम्पिंग, जिसकी वजह से हम ठीक से चल नहीं पाते हैं, दर्द की वजह से हम लिम्प करते हैं. लॉकिंग ऑफ द जॉइंट, मतलब आपका जो जॉइंट का फ्लेक्सिबिलिटी होता है वो फ्लेक्सिबिलिटी कम हो जाता है. लॉस ऑफ रेंज ऑफ मोशन एट द जॉइंट, तो अगर आपकी नी या आपका जो एल्बो है अगर इतना उसका मोशन होना है तो कुछ लोग सिर्फ इधर तक कर पाते हैं. सो पूरा जो मोशन ऑफ द जॉइंट होता है वो कुछ लोगों से नहीं होता है, दैट इज अगेन बिकॉज ऑफ द इन्फ्लेमेशन इन द जॉइंट. स्टिफनेस, तो आपके जॉइंट स्टिफ हो जाते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होता है, ये आपका फिजिकल एक्टिविटी अगर कम होने से भी स्टिफनेस ऑफ द जॉइंट हो सकता है. एंड जनरल वीकनेस ऑफ द जॉइंट. सो दीज आर सर्टन सिम्टम्स एंड साइंस विच आर एसोसिएटेड विद जॉइंट पेन. ओके, सो लेट अस अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन अ नॉर्मल जॉइंट एंड एन इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस जॉइंट. तो फर्स्ट पिक्चर जो है वो नॉर्मल जॉइंट का है, जहां पे एवरीथिंग इज इंटैक्ट, सब कुछ एकदम बराबर है. ओके, सो द नेक्स्ट वन इज दैट ऑफ ऑस्टियोआर्थराइटिस. तो ऑस्टियोआर्थराइटिस में आप ये देख सकते हैं कि वो दो बोन्स जो है, दो बोन्स के बीच में जो सिनोवियल फ्लूइड है वो कम हो चुका है और दोनों बोन्स एक दूसरे के पास आ चुके हैं. बिकॉज ऑफ दिस द फ्रिक्शन बिटवीन द बोन्स विल इंक्रीज, बिकॉज ऑफ विच यू विल गेट इन्फ्लेमेशन. ठीक है, एंड द नेक्स्ट वन इज दैट ऑफ अ रूमेटॉइड आर्थराइटिस, जहां पे the complete area surrounding your bones, two bones, the joint, the synovial fluid, the synovial membrane, everything is inflamed. You can see that it has become red. So there is swelling, there is redness, and this is because of the autoimmune disease where your own cells come and destroy your joint cells, because of which the inflammation starts. So this is the picture of rheumatoid arthritis, jo zyada damage ho chuka hai, jahan pe everything, not just your synovial fluid, but aapka synovial fluid, synovial membrane, cartilages, tendons, everything around the joint jo hai wahan pe inflammation ho chuka hai. All right, to hum hamare bones ko healthy kaise rakh sakte hain? So how can we keep our bones healthy? A well balanced diet rich in protein, calcium and vitamin D. तो हमारे बोन्स को हेल्दी रखने के लिए हमारे डाइट में मेनली क्या होना चाहिए? प्रोटीन, कैल्शियम और विटामिन डी बहुत ही इम्पोर्टेंट है. अदर देन कैल्शियम, कई सारे एंटीऑक्सीडेंट्स हैं हमारे फाइटो न्यूट्रिएंट्स में, कई सारे एंटीऑक्सीडेंट्स हैं, एंटी इंफ्लेमेटरी इंग्रेडिएंट्स हैं जो आपके बोन हेल्थ को नेचुरली मेंटेन करने में बहुत यूजफुल है. तो इसके अलावा रेगुलर एक्सरसाइज 3 to 4 days a week. तो एक्सरसाइज करने की जरूरत क्यों है बोन्स को हेल्दी रखने के लिए? So, जब आप अपने बोन्स को ज्यादा काम नहीं देते हैं, when you do not give enough physical movement or exercise to your bones, what happens is हमारी जो बोन्स की फ्लेक्सिबिलिटी है वो कम हो जाती है, and because of that there is more stiffness in the joints. Okay? तो consumption of tobacco weakens the bones. तो अगर आपको तंबाकू, टोबैको खाने की आदत है तो उसे कम करना भी आपके बोन हेल्थ के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है, क्योंकि टोबैको या तंबाकू जो है वो आपके बोन्स को वीक करता है. ओके, तो इसके अलावा एज, जेंडर, हार्मोन लेवल्स एंड कुछ मेडिकेशंस ऐसे होते हैं जिसके साइड इफेक्ट्स आपके बोन्स को वीकेंड कर देते हैं. तो इसीलिए उन मेडिकेशंस के साथ साथ अगर आप राइट सप्लीमेंट लेंगे फ्रॉम द राइट एज, देन यू कैन एंश्योर दैट your bones are healthy. Okay, so that is about keeping your bones healthy. So boost your joint health with blue life supplements. So jab hum joint health ke bare mein baat karte hain to hum ye samajhte hain ab ki hamare blue life supplements mein se kaun se supplements ko hum hamare bones aur joint ko healthy rakhne ke liye use kar sakte hain. Okay, so the main blue life supplements which will be helpful in managing or in balancing your bone health are krill oil, spirulina, curcumin ultra, blue fresh, herbal tea, milk calcium and joint support. Okay, so this is the combination of product which helps to
keep your bones and joints healthy. All right. So let us start with the flagship product, which is krill oil. So krill oil has super omega astaxanthin. So this is mainly for your brain health, joint health, heart health, and vision health. Okay. तो क्रिल ऑयल क्या है? ये ओमेगा 3 फैटी एसिड है, इसके साथ नेचुरल एस्टाक्सांथिन है, इसमें 2.5 टाइम्स ज्यादा बायो अवेलेबल ओमेगा 3 फैटी एसिड है, इसमें जीरो रिफ्लक्स है, विच मींस दैट खाने के बाद आपको फिशी ओडर नहीं आता है जब आप डकार देते हैं, इसमें एस्टाक्सांथिन है जो हमारे ओमेगा 3 फैटी एसिड्स को स्टेबल बनाए रखने में मदद करता है, ये एक अल्कोहल फ्री मेथड से एक्सट्रैक्ट होता है जिसकी वजह से इसमें कोई भी ट्रेसेस ऑफ अल्कोहल नहीं होता है, इसमें कोई भी तरह का हेवी मेटल्स और कंटामिनेंट्स नहीं है, इसके कई सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं जो ब्रेन हेल्थ के लिए अच्छा है, आई हेल्थ, हार्ट हेल्थ, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स, स्किन हेल्थ, प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम सिम्टम्स, फिजिकल परफॉर्मेंस, स्ट्रेस, डिप्रेशन, सबके लिए क्रिल ऑयल एक बहुत ही क्लिनिकली वैलिडेटेड इंग्रेडिएंट है। इसके अलावा इन्फ्लेमेटरी डिजीजेस में ये आपके इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स या इन्फ्लेमेशन को कम करने में मदद करता है, स्पेसिफिकली इन केसेस ऑफ रूमेटॉइड आर्थराइटिस। ओके, तो इसमें जो ओमेगा 3 फैटी एसिड्स है वो आपके प्रो इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स के प्रोडक्शन को रिड्यूस करने में मदद करता है, देयर बाय इन्फ्लेमेटरी पाथवे में जाके वो प्रो इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स को इनहिबिट करता है, जिसके वजह से वो आपके इन्फ्लेमेशन को इनहिबिट करने में मदद करता है। ओके, सो दैट इज हाउ क्रिल ऑयल इज हेल्पफुल इन मैनेजिंग द इन्फ्लेमेशन विच कम्स टू योर जॉइंट्स और योर बोन्स। ओके, so krill oil and inflammation, so krill oil is an efficient anti-inflammatory ingredients, to kai sare clinical studies hue hain jisme humne dekha hai ki krill oil can exert an analgesic activity, analgesic activity matlab pain relieving activity, to jab aap krill oil lete hain to joints mein jo aapki pain hoti hai so us pain se aapko relief dene ke liye krill oil ek bahut hi important role play karta hai। ओके, तो ये आपके इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्सेस को कम करने में मदद करता है, देयर बाय रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो, इन्फ्लेमेटरी बोवेल डिजीजेस हो, या कोई भी तरह के इन्फ्लेमेशन को रिड्यूस करने में मदद करता है। ये आपके सी रिएक्टिव प्रोटीन, ओमेगा 3 इंडेक्स और प्रोस्टाग्लैंडिन्स, इंटरल्यूकिन्स, ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर, इन सारे मार्कर्स को, जो प्रो इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स है, उन प्रो इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स को रिड्यूस करने में मदद करता है, जिसके वजह से आपका ओवरऑल इन्फ्लेमेशन जो है वो भी काफी रिड्यूस होता है। ऑलराइट, सो हमारा नेक्स्ट प्रोडक्ट इन मैनेजिंग योर बोन हेल्थ एंड योर जॉइंट हेल्थ इज कर्क्यूमिन अल्ट्रा। तो हम सब जानते हैं कि हमारा ब्लू लाइफ कर्क्यूमिन अल्ट्रा जो है उसमें 46 टाइम्स ग्रेटर रिलेटिव एब्जॉर्प्शन है देन स्टैंडर्ड कर्क्यूमिन। सो अपना जो कर्क्यूमिन है वो बेटर बायो अवेलेबल है देन द स्टैंडर्ड एंड एनहांस्ड कर्क्यूमिन। तो इसमें नेचुरल टर्मरिक में जो कर्क्यूमिन और प्रोफाइल होता है वही प्रोफाइल हम हमारे कर्क्यूमिन अल्ट्रा में भी देखते हैं। हमारा कर्क्यूमिन अल्ट्रा ही एक ऐसा कर्क्यूमिन है जो यूएसपी वेरीफाइड है, जो क्लिनिकली वैलिडेटेड है, जिसकी रिटेंशन टाइम हमारे बॉडी में ज्यादा है, जो बेटर एब्जॉर्बेबल है, जिसकी बायो अवेलेबिलिटी ज्यादा है, और जिसकी सॉल्युबिलिटी को भी हमने इम्प्रूव किया है। तो हम हमारे कर्क्यूमिन को हम एक नए टेक्नोलॉजी से बनाते हैं जिसे हम अल्ट्रा सॉल्ट टेक्नोलॉजी कहते हैं, जिसके वजह से हमारे कर्क्यूमिन की सॉल्युबिलिटी में भी काफी इंप्रूवमेंट आप देखेंगे व्हेन कंपेयर्ड टू द रेगुलर स्टैंडर्ड कर्क्यूमिन। ओके, सो एनहांस्ड कर्क्यूमिन है हमारा जो बहुत एफिशिएंट है बाकी कर्क्यूमिन से जो मार्केट में अवेलेबल है। तो काफी सारे क्लिनिकल वैलिडेशंस है जिसने प्रूव किया है कि हमारी जो कर्क्यूमिन है हमारे ब्लू लाइफ कर्क्यूमिन अल्ट्रा में उसकी बायो अवेलेबिलिटी अप टू 100 फोल्ड्स ज्यादा है कंपेयर टू द स्टैंडर्ड कर्क्यूमिन। सो हम जो कर्क्यूमिन कर्क्यूमिन अल्ट्रा में यूज करते हैं उसकी एब्जॉर्प्शन जो है वो 46 टाइम्स ज्यादा है देन द स्टैंडर्ड कर्क्यूमिन। लोअर डोज में भी हमारा ब्लू लाइफ कर्क्यूमिन अल्ट्रा जो है वो बेटर हेल्थ बेनिफिट्स एक्सिबिट करता है। हमारा ही एक कर्क्यूमिन है जो यूएसपी वेरीफाइड है और ये हमारे बॉडी में अप टू 12 आवर्स तक अपनी जो हेल्थ बेनिफिट्स है वो हमें देता रहता है। ओके, सो नाउ इफ यू सी द प्रूवन सुपीरियर बायो अवेलेबिलिटी ओवर द स्टैंडर्ड एंड एनहांस्ड कर्क्यूमिन, दिस ग्राफ शोज यू दैट द कर्क्यूमिन व्हिच इज यूज्ड इन ब्लू लाइफ कर्क्यूमिन अल्ट्रा इज 45.9 व्हिच मींस 46 टाइम्स बेटर एब्जॉर्ब्ड देन द स्टैंडर्ड कर्क्यूमिन एंड द enhanced curcumin। okay, so there are two forms of enhanced curcumin and standard curcumin against which humne hamare curcumin ki bioavailability ko compare kiya hai, aur agar aap ye graph samajh pa rahe hain to aapko ye samajh mein aayega ki hamara curcumin jo hai uski bioavailability 46 times
ज्यादा है. सिमिलरली नॉर्मल स्टैंडर्ड कर्क्यूमिन और जो एनहांस्ड कर्क्यूमिन है वो हमारे बॉडी में अप टू 3 आवर्स रहता है और उसके बाद धीरे धीरे हमारे बॉडी से एक्सक्रीट हो जाता है. बट कर्क्यूमिन इन ब्लू लाइफ कर्क्यूमिन अल्ट्रा अगर आप देखते हैं तो ये हमारे बॉडी में 12 घंटे तक इट इज स्टेबल, इट इज स्टेडी एंड ओनली आफ्टर दैट इट इज एक्सक्रीटेड आउट, विच मीन्स दैट 12 घंटे तक ये हमारे बॉडी के अंदर अपने हेल्थ बेनिफिट्स को देता रहता है. ऑलराइट, सो कर्क्यूमिन एंड इन्फ्लेमेशन अगर आप देखते हैं तो कर्क्यूमिन इज नोन टू मैनेज ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस. तो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस माने हमारे बॉडी में फ्री रेडिकल्स और एंटीऑक्सीडेंट्स की मात्रा जब बैलेंस्ड होती है सो देन देयर इज नो सेल डैमेज बिकॉज ऑफ फ्री रेडिकल्स. बट जब हमारी बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट्स की लेवल कम हो जाती है सो देन द फ्री रेडिकल्स स्टार्ट्स डैमेजिंग योर सेल्स एंड दैट स्ट्रेस अंडर विच आवर सेल्स आर इज कॉल्ड एज ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस. तो कर्क्यूमिन जब हम लेते हैं तो इट ऑटोमेटिकली इंप्रूव द यू नो एंटीऑक्सीडेंट लेवल इन आवर बॉडी सो दैट द फ्री रेडिकल्स बाइंड टू द एंटीऑक्सीडेंट्स एंड उस वजह से हमारे सेल्स को कोई भी तरह का डैमेज नहीं होता है. इसके अलावा कर्क्यूमिन हैज आल्सो शोन अ वाइटल इफेक्ट इन प्रिवेंटिंग द इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस वाया वेरियस पाथवेज. तो जैसे हमने देखा कि क्रिल ऑयल जाके एक पर्टिकुलर इन्फ्लेमेटरी पाथवे में एक प्रो इन्फ्लेमेटरी मार्कर को ब्लॉक करता है, उसके वजह से इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस को ब्लॉक करता है. इसी तरह से कर्क्यूमिन भी अपनी एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्टिविटी इनहिबिट करके बहुत सारे मॉलिक्यूल्स जो इन्फ्लेमेशन में एक मेन रोल प्ले करता है उन मॉलिक्यूल्स को जाके इनहिबिट करता है और उस इनहिबिशन की वजह से क्या होता है ये पूरा साइकिल ऑफ इन्फ्लेमेशन गेट्स इनहिबिटेड. ओके, बिकॉज ऑफ विच कर्क्यूमिन एक्ट्स एज अ पोटेंट एंटी इन्फ्लेमेटरी इंग्रेडिएंट. इसके अलावा कर्क्यूमिन ऑल्सो रिड्यूसेस न्यूट्रोफिल इन्फिल्ट्रेशन. तो जब भी कोई भी साइट पे इन्फ्लेमेशन होता है तो ये न्यूट्रोफिल्स जो है वो सारे आके उस जगह पे एक्यूमुलेट हो जाते हैं जिसकी वजह से सूजन होती है. सो वी सी अ स्वेलिंग इन द इन्फ्लेमेटेड एरिया बिकॉज ऑफ द एक्यूमुलेशन ऑफ न्यूट्रोफिल्स. सो व्हाट डज कर्क्यूमिन डू, कर्क्यूमिन आस्क्स द न्यूट्रोफिल्स टू गो बैक टू इट्स ओन प्लेस सो दैट द इन्फ्लेमेशन रिड्यूसेस एंड द स्वेलिंग रिड्यूसेस एट द साइट ऑफ इन्फ्लेमेशन. तो इसी तरह से कर्क्यूमिन न्यूट्रोफिल इन्फिल्ट्रेशन को रिड्यूस करके हमारे इन्फ्लेमेशन को कंट्रोल लाने में मदद करता है. तो इसीलिए एनीबडी हु कम्स टू यू विद अ प्रॉब्लम ऑफ बोन्स एंड जॉइंट्स हु हैव एन इन्फ्लेमेटरी डिसऑर्डर ऑफ देयर बोन्स एंड जॉइंट्स उनके लिए कर्क्यूमिन देना बहुत ही जरूरी है. ऑलराइट, सो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सप्लीमेंट टू मैनेज योर बोन हेल्थ एंड जॉइंट हेल्थ एफिशिएंटली इज द कैल्शियम सप्लीमेंट. तो हम सब जानते हैं दैट कैल्शियम इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर स्ट्रॉन्ग बोन्स. So our Blue Life milk calcium is calcium from a natural source and it is enriched with essential minerals like vitamin D3, zinc and magnesium. So ye ek all natural product hai, isme koi bhi tarah ka synthetic salt of calcium nahi hai. This is enriched with, as I said, different minerals which is important to keep your bone health or your joint healthy. So this is an easily absorbable form of calcium. तो अगर एक मिनट हमने इसे पानी में डाला तो इट डिस्पर्सेस इन 1 मिनट शोइंग दैट जब हम मिल्क कैल्शियम टैबलेट लेते हैं 1 मिनट में इट स्टार्ट्स वर्किंग इन आवर बॉडी. सो इट इज अ बैलेंस्ड नेचुरल सोर्स ऑफ कैल्शियम. इट हेल्प्स टू ऑप्टिमाइज बोन ग्रोथ स्ट्रेंथ एंड डेंसिटी. इट हेल्प्स इन मेंटेनिंग योर मसल फंक्शन. इट हेल्प्स टू रिड्यूस द रिस्क ऑफ ऑस्टियोपोरोसिस एंड फ्रैक्चर्स. आपके दांतों को और बोन्स को स्ट्रॉन्ग रखने में मदद करता है. सो ओवरऑल आवर मिल्क कैल्शियम इज अ नेचुरल सोर्स ऑफ कैल्शियम जो आपके बोन्स और आपके जॉइंट्स को स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी बनाए रखने में मदद करता है. ओके, द नेक्स्ट प्रोडक्ट एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट टू मैनेज योर जॉइंट हेल्थ इज जॉइंट सपोर्ट. तो जॉइंट सपोर्ट अगर आप देखते हैं सो दिस इज मेनली फॉर अ ऑप्टिमम जॉइंट हेल्थ. तो इसमें हमने कई सारे फाइटो एक्सट्रैक्ट ऐसे डाले हैं जो आपके जॉइंट हेल्थ के लिए बहुत जरूरी है. इसमें है चिंगती सत्वा, इसमें है शालकी, इसमें है अष्टी श्रृंखला और इसमें है शुंठी. तो चिंगती सत्वा आपके ऑस्टियो आर्थराइटिस में पेन रिड्यूस करने में मदद करता है. अगर किसी को हिप और नी जॉइंट्स में पेन है तो इसमें जो ग्लूकोसामाइन है या चिंगती सत्वा है वो आपके इस हिप और नी में जो पेन है उसे रिड्यूस करने में मदद करता है. जो जॉइंट्स में स्टिफनेस होती है और जो स्वेलिंग होती है उसे कम करने में मदद करता है. ओवरऑल ऑस्टियोआर्थराइटिस के सारे सिम्टम्स को मैनेज करने के लिए चिंगती सत्व एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट के तौर पे काम करता है. इसके साथ इसमें है बोस्वेलिया सेराटा जो है शालकी. तो शालकी अगेन इज अ वेरी पोटेंट एंटी इन्फ्लेमेटरी आयुर्वेदिक फाइटो एक्सट्रैक्ट जो आपको रूमेटॉइड आर्थराइटिस रिलेटेड
स्वेलिंग हो या पेन हो उसे मैनेज करने में मदद करता है। इसमें है अष्टी श्रृंखला और सिसस क्वाड्रेंगुलरिस, तो दिस हेल्प्स टू स्ट्रेंथन योर बोन्स, हेल्प्स टू प्रिवेंट द डिग्रेडेशन ऑफ बोन। और क्लासिक आयुर्वेदा में अगर आपने देखा तो अष्टी श्रृंखला को हम एक बोन सेटर कहते हैं, तो जहां पे भी थोड़ा सा वो बोन की डिसलोकेशन हो जाती है, तो उस जमाने में, पुराने जमाने में अष्टी श्रृंखला या सिसस क्वाड्रेंगुलरिस को भी देके उस बोन को ठीक से सेट करते थे। ये अगेन आपके इन्फ्लेमेशन को रिड्यूस करने में मदद करता है, ब्रोकन बोन्स को हील करने में मदद करता है, कोई लिगामेंट टेयर है या टेंडन में कोई प्रॉब्लम है, टेंडन्स टेयर है तो उसे मैनेज करने में मदद करता है। और शुंठी या जिंजर एक्सट्रैक्ट जो है अगेन एक बहुत ही पोटेंट एंटी ऑक्सीडेंट एंड एंटी इन्फ्लेमेशन है, जो आपके इन्फ्लेमेटरी कंडीशन को रिड्यूस करने में मदद करता है। न सिर्फ एंटी इन्फ्लेमेटरी, शुंठी या जिंजर में पेन रिलीविंग एबिलिटी भी है, सो इट हैज एन एनाल्जेसिक एक्टिविटी, जिसके वजह से इन्फ्लेमेशन रिलेटेड पेन को रिड्यूस करने में भी शुंठी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सो इसी तरह ये चारों इंग्रेडिएंट जब साथ में आते हैं जॉइंट सपोर्ट में, इट हेल्प्स टू मेक योर जॉइंट्स फ्लेक्सिबल, आपके जॉइंट रिलेटेड इन्फ्लेमेशन की वजह से जो पेन है, जो स्वेलिंग है, जो रेडनेस है, उसे कम करने में और आपके इन्फ्लेमेशन को मैनेज करने में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो इसके साथ हम रेगुलरली आपको रेकमेंड करते हैं हर्बल टी, बिकॉज कई बार ऐसे होता है कि जिन्हें जॉइंट रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती है, उनकी फ्लेक्सिबिलिटी कम होती है और बिकॉज उनको जॉइंट पेन है, उनकी फिजिकल मूवमेंट्स रेस्ट्रिक्ट हो जाती हैं, जिसके वजह से ऑटोमेटिकली दे एंड अप गेनिंग वेट। और जब वेट ज्यादा होता है तो ऑटोमेटिकली पैर के जॉइंट्स जो है उसकी पेन ज्यादा बढ़ जाती है, बिकॉज योर लेग्स कैन नॉट टेक द वेट ऑफ योर बॉडी। तो इसलिए हर्बल टी इज वन ऑफ द बेस्ट चॉइस टू गिव फॉर पीपल हु हैव जॉइंट इन्फ्लेमेशन। तो ये एक प्रोप्राइटरी फॉर्मूला है, एक ग्रीन टी फॉर्मूला है, जिसमें कोकम और त्रिकटू एक्सट्रैक्ट है। त्रिकटू आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करता है और कोकम जो है उसमें हाइड्रोक्सी सिट्रिक एसिड जो है वो आपके वेट मैनेजमेंट के लिए एक बहुत ही इफेक्टिव इंग्रेडिएंट है। तो अगर आप हर्बल टी अलॉन्ग विद अदर जॉइंट मैनेजमेंट सप्लीमेंट लेते हैं तो ये आपके वेट को मैनेज करने में मदद करता है, बिकॉज ऑफ विच अगर वेट के वजह से आपका इन्फ्लेमेशन या आपका जॉइंट पेन कम नहीं हो रहा है तो हर्बल टी एक्ट्स एज अ एडेड सप्लीमेंट टू हेल्प यू लूज योर वेट एंड इट हेल्प्स टू मैनेज योर पेन मोर एफिशियंटली। ऑलराइट, सो इसके अलावा हमारा नया प्रोडक्ट है ब्लू फ्रेश, जो हमने रिसेंटली लॉन्च किया है। सो दिस इज अ विटामिन ड्रिंक विद प्रीबायोटिक्स, प्रोबायोटिक्स एंड कर्क्यूमिन। तो इसमें कई सारे विटामिन्स एंड मिनरल्स है, so we know about lot of vitamins and minerals in blue fresh, which is good for your skin, which is good for your instant energy, but let us also understand the role of these vitamins in bone health. To hum blue fresh ke vitamins aur minerals ko skin health aur baki you know overall energy, instant energy ke liye hum jante hain, lekin hame ye samajhna chahiye ki blue fresh mein jo vitamins aur minerals hai wo aapke bone health ko efficient rakhne mein bhi kafi kaam aata hai। तो विटामिन सी आपके बोन डेंसिटी को इंप्रूव करने में मदद करता है, विटामिन डी वी ऑल नो दैट अलोंग विद कैल्शियम विटामिन डी हेल्प्स टू मैनेज हेल्थी बोन्स। इसमें जिंक और मैग्नीशियम है हमारे मिल्क कैल्शियम में, विच हेल्प्स टू मैनेज हेल्थी बोन्स, इट इंक्रीजेस द बोन डेंसिटी एंड इट ऑल्सो हेल्प्स टू प्रिवेंट द ऑनसेट ऑफ आर्थराइटिक कंडीशन। तो जिंक एंड मैग्नीशियम विच इज देयर इन मिल्क कैल्शियम हेल्प्स टू प्रिवेंट द ऑनसेट ऑफ arthritic condition, okay? इसमें selenium है, which helps to manage adverse consequences associated with arthritic conditions. तो selenium deficiency के वजह से भी कई बार ये arthritic conditions का pain aggravate होता है। तो हमारे blue fresh में selenium है, जो आपके arthritic conditions को aggravate हुए बिना manage करने में मदद करता है। Alright? So this is about the vitamins and minerals in blue fresh, which helps to manage or strengthen your bones and joints more efficiently. Okay, so thank you. For any queries, you can reach us at support@bluelife.in. You can call us at 0804661099. You can WhatsApp us at 9148977299. So thank you. I hope this session was an informative session, जहाँ पे हमने समझा के joint health के लिए सिर्फ joint support लेने से राहत नहीं मिलता है. So to help manage your joint you know the flexibility of your joint and to help manage the bones in a better condition, it is important to use a basket of blue life supplements, which helps to overcome many of the
complications associated with joint health. Okay, so thank you very much. So I think that is all for today's session. Okay, thank you.